असलकुम मैं समीना मेस फ्रॉम मौलाना आज़ाद हाई स्कूल ये जो वीडियो है इतना नवी दसवीं मराठी विषय संयुक्त जो रहता है उसके लिए है जिसमें तीसरा सवाल जो है कृति पत्रिका में तीन नंबर का जो सवाल रहता है व्याकरण विभाग से रिलेटेड रहता है उसके बारे में है अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए विभाग तीन भाषा अभ्यास जिसमें आठ मास का ग्रामर पूछा जाता है पहला जो सवाल है काल से रिलेटेड होता है जो दो मास के लिए है फिर तो दूसरा सवाल जो है वाक्य प्रचार से रिलेटेड होता है वाक्य प्रचार और उसका अर्थ पहचानना रहता है दो मास के लिए तीसरा सवाल है शब्द संपत्ति से रिलेटेड मतलब होकेबले से रिलेटेड जिसमें एक मास के लिए आपको समानती शब्द लिखना है जैसे यहाँ पे दो शब्द दिए हैं तो उसका समानति शब्द लिखना है फिर आगे का सवाल है पुरे शब्दा अक्षरापसन दोन अर्थपूर्ण शब्द तैयार करा मतलब ये शब्द दिया है उसी में से अल्फ़ाबेट का इस्तेमाल करके मीनिंगफुल जिसके मायने हो ऐसे शब्द बनाने हैं फिर अचूक शब्द ओढ़ खून मतलब चार शब्द दिए हैं इसमें से सही शब्द ढूंढ के लिखना है और फिर जो है ना एक मास के लिए विराम चिन्हांचि नावे लिहा दो विराम चिन्ह दिए जाते हैं उनके नाम लिखना रहता है या नाम दिए जाते हैं उनका चिन्ह लिखना रहता है तो इस हिसाब से ये आठ मास का ग्रामर हो गया तो देखो हम लोग पहला सवाल देखेंगे पुढ़ वाक्या काल ओढ़खून लिहा अभी वाक्य क्या है यहाँ पे पहला सवाल है मोराजा केकारो वर्षा ऋतु आगमन सुचवनारा आहे तो ये जो आहे है ये वर्तमान काल दर्शाता है इससे पहले भी मैं आपको बताई हूँ कि जुमले में घर आहे आता है तो ता ती ऐसे आता है तो आता है तो वर्तमान काल दर्शाता है तो ये जुमला जो है ना वर्तमान काल है फिर दूसरा जुमला मोरिशसला पोस लो त्यवहान नुकतीस पहाट होत होती अभी होता होती होते ऐसे अगर जुमले में आखिर में रहता है तो वो भूत दर्शाता है तो ये चीज़ याद रखो ये जुमला जो है ना भूतकाल दर्शाने वाला है फिर दूसरा जुमला है खालील वाक्य प्रचार व तेचे अर्थ याचा योग्य जोड़ा जुड़वा अभी यहाँ पे वाक्य प्रचार दिया है पर उसके सामने जो है ना उसका अर्थ बताया गया है तो इसमें से आपको ढूंढना है कौन सी जोड़ी किसके साथ में मैच होती है पहले दिया गया है भुरड़ घालने तो भुरड़ घालने इससे पहले भी वीडियो में आपने देखे है कि भुरड़ घालने इसका मतलब होता है आकर्षित करने मतलब किसी को अपनी तरफ खींचना तो भुरड़ घालने इसका मतलब होता है आकर्षित करने ओके और दूसरा है झुंबड़ उड़ने तो झुंबड़ उड़ने के लिए उसका अर्थ है गर्दी होने झुंबड़ उड़ने मतलब गर्दी होने जैसे बहुत भीड़ हो जाना तो इस तरह से बेटा इसकी जोड़ी इसके साथ में लगती है भुरड़ घालने आकर्षित करने झुंबड़ उड़ने गर्दी होने ओके अभी नेक्स्ट देखो शब्द संपत्ति से रिलेटेड शब्द संपत्ति मतलब समानाती शब्द से रिलेटेड एक मास के लिए सवाल है आनंद तो आनंद का समानार्थी शब्द हर्ष होता है देन फूल का पुष्प होता है ओके देन पुढ़ शब्दातील अक्षरापास दोन अर्थपूर्ण शब्द तैयार करा अभी उदाहरण ऐसे दिया हुआ है तो इसमें से हम लोग शब्द बना सकते हैं हरन ऐसे शब्द बना सकते हैं दाह फिर रन ऊर तो ऐसे जो छोटे छोटे मीनिंगफुल अल्फाज रहते हैं तो आपको बनाने हैं अभी नेक्स्ट शब, नेक्स शब्द नेक्स्ट सवाल है अचूक शब्द ओढ़ लिहा अभी निर्धार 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 अभी इसमें पढ़ने के लिए तो हमारे पास ऐसे रहता है कि तीनों एक जैसे ही मतलब चारों शब्द एक जैसे ही पढ़ा जाता है लेकिन उसमें काना मात्रा वेलंटी की या कुछ रहती है तो यहाँ से इसमें से जो है ना ये वाला जो निर्धार रहता है ये सही है ये ये वाला निर्धार सही है ओके okay, निर्धार जिसमें पहली वलांटी है और ध पे जो है ना रफा दिया गया है निर्धार तो ये दूसरा वाला जो शब्द है वो सही है देन पुढ़ विराम चिन्हांची नावेलियाँ अभी यहाँ पे दो विराम चिन्ह दिए हैं पहला जो है वो उद्गारवाचक चिन्ह इससे पहले भी हम लोग देख चुके हैं उद्गार चिन्ह या उदगारवाचक चिन्ह और दूसरा जो है ना प्रश्न चिन्ह तो बेटा इसको देखो समझो पढ़ो अच्छे से रिवीजन करो ये मेरा पांचवा वीडियो है जो आपको प्रैक्टिस के लिए बनाया गया है थैंक यू